few moments later. डान्स कर डोरेमॉन, डान्स कर लवकर, डान्स कर. A few moments later. A few moments later. सो बेसिकली गाइज अभी बजे 6:38 एंड ये सब अपना ऐसा है. बट ओके, बहुत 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 गर्मी हो रही मेरे को. आज का दिन तो एकदम अमेजिंग था. प्लस बहुत हम लोगों ने डांस वांस किया. सनसेट देख के आया मैं नीचे, बट मैं कैमरा भूल गया था. ड्यूड, आई एम रियली फॉरगेटिंग माय कैमरा वेरी वेल. हाउ इट्स पॉसिबल, आई डोंट नो. या ऑलराइट. सो अभी हम लोग शायद देखेंगे, ट्रेडिंग की स्टडी करेंगे. एंड या वी विल वॉच सम प्रोडक्टिविटी वीडियोज एंड वी आर गोइंग टू डू शिट स्टूडियो. अच्छा गाइस, सो बेसिकली अभी हम लोग गूगल कैलेंडर में से कैसे दिखेगा. हाँ, अभी हम लोग वंस अगेन शिफ्ट कर रहे हैं. अपना जो एडिटिंग का टाइम है वो हम लोग दोपहर को रखने वाले, बिकॉज अब मैं वॉइस ओवर भी ऐड करने वाला इन और एडिटिंग. सो ये जैसे दोपहर शाम को नहीं हो सकता है, तो दोपहर में ही सब सोए ले लेते हैं और बहुत साइलेंट होता है, तो हम लोग तभी हम लोग करेंगे रिकॉर्ड. सो हम लोग शिफ्ट करने वाले. सो वही है, अभी हम लोग वही करने वाले. कितने बार वही बोल रहा. ठीक है. डोरेमॉन इकडे लवकर, इकडे येतो का? इकडे लवकर. इकडे या साईडला यायला उसू. नाही काय बोललं काय. वडापाव आहे नाही आज काय तुमच्याकडे वडापाव कचोरी अरे लसूण आज काय. तुळशीच लग्न बर. वडापाव आहे कचोरी काय म्हणतात त्याला, हाय आणि पावभाजी. बर. ज्या गोष्टी नाही ते नको सांगू, ज्या गोष्टी आहे ते सांग. लसूण सांग लवकर काय लॅपटॉप आहे, मोबाईल आहे, हेडफोन आहे, डोरेमॉन आयडिया. आणि So we fucking convert, like modify our timetable perfectly thing. अभी ना कल से हम लोग है ना रियल फैक्ट, कल से हम लोग फॉलो करने वाले हैं दिस टाइम शीट. दिस इज आवर टाइम शीट नाउ. सो सब होने वाला है कल से. वर्कआउट, साइकिलिंग, मेडिटेशन, जॉब है स्केड्यूल में, पर हम लोग कल नहीं जाने वाले, परसों जाने वाले. ओह फक, एक सेकेंड. थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, परसों ने डायरेक्ट संडे से जाएंगे हम लोग जॉब को. एंड दिस इज व्हाट इट इज. सो आई एम रियली पम्प्ड अप नाउ. स्टे ट्यून्ड.